दोस्तों फिर से एक बर्ड रेस्क्यू। ये बच्चा है तोते का, पैराकीट का, और ये पूरा बड़ा नहीं है तो मैं इसको थोड़ी देर अपने पास रखने की कोशिश करता हूँ। अगर ये ठीक लगेगा तो इसको उड़ा दूंगा, नहीं तो इसको कुछ दिन अपने पास रख के सेवा करके इसकी देन वी विल चेक की अगर ये बड़ा होकर अच्छे से उड़ पाए तो। देखिए आप ना, इसकी कंडीशन सही से बैठ भी नहीं पा रहा है। जब मैंने इसको टेबल में बैठाने की कोशिश करी, हथेली में बैठ के इसने पानी पिया, खुद से नहीं पी पा रहा था। अभी थोड़ा बेटर है, हल्का फुल्का उड़ने लगा है, बट इसको मैं कुछ दिन अपने पास रखूँगा। जब बिल्कुल फिट हो जाएगा तो उड़ा देंगे।